हेलो फ्रेंड्स, डोर स्टेप सॉल्यूशन में आपका फिर से स्वागत है। आज का टॉपिक है ये माइक्रोवेव है। माइक्रोवेव हीटिंग क्यों नहीं करा, मैं आपको बताऊंगा कि माइक्रोवेव की कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स के बारे में, जिस पार्ट को आप चेंज करके आप अपने घर पे और अपने हैंड पे खुद भी माइक्रोवेव की प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर देते हैं। और फ्रेंड्स चेक करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, ये है माइक्रोवेव। इसकी बेसिक प्रॉब्लम्स के बारे में आपको बताऊँगा। ये इस टाइम हीट नहीं कर रहा है। इसकी बेसिक प्रॉब्लम्स के बारे में चेक करके बताऊँगा कि आप कैसे अपने हैंड पे चेक कर सकते हो। और फ्रेंड्स मैं एक बार आपको ऑन करके दिखाता हूँ कि हीट नहीं कर रहा है। ये देखो डिस्प्ले शो हो गई है। आप 1 मिनट पे सेट कर लोगे। और ये रहा गिलास, ये आपने अंदर डाल दिया और ये स्टार्ट कर दिया। देखो फ्रेंड्स, ये साउंड करने लगा है। ये काफ़ी साउंड भी कर रहा है, जिससे हम चेक करके बताएंगे साउंड भी क्यों कर रहा है। फ्रेंड्स स्टॉप कर देंगे। जैसे पानी हमने रखा था फ्रेंड्स, वैसे ही है। कोल्ड का कोल्ड, ठंडा का ठंडा, गर्म नहीं हुआ है। अब इसे आपको ओपन करके बताएंगे कौन से पार्ट में प्रॉब्लम है। यहाँ से आप बंद कर दोगे प्लग। फ्रेंड्स इसे खोल लेते हैं। फ्रेंड्स इसे खोलने का तरीका ये होता है, यहाँ से हल्का सा पुश करोगे, हल्का सा पुश करोगे, ये आपके सामने खुल जाएगा। फ्रेंड्स मैं इस पार्ट को आपको खोल के दिखाता हूँ। फ्रेंड्स इस पार्ट के यहाँ इस साइड पे देखो सर, ब्लैक ब्लैक सा हो गया है, जिससे पता चला है फूका पड़ा है। आपका ये पार्ट डैमेज है। नया पीस मेरे पास पड़ा है ये वाला। अब इसे लगा के मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा हीटिंग स्टार्ट होगी। फ्रेंड्स इसमें 4 नक्के होते हैं, उन्हें अच्छे से टाइट कर लें, नहीं तो स्पार्क होने के बहुत चांसेस हो सकते हैं। इसे लापरवाही से काम ना करें। और फ्रेंड्स दोबारा इसे चेक करते हैं, बोर्ड में लगा के ऑन करके। देखो फ्रेंड्स डिस्प्ले आनी स्टार्ट हो गई है। पहले पानी रख लेंगे। देखो फ्रेंड्स साउंड भी बहुत कम कर रहा है। 1 मिनट का टाइम सेट किया है, कुछ सेकंड। स्टॉप कर देते हैं फ्रेंड्स, चेक करते हैं। देखो फ्रेंड्स गर्म पानी हो गया है। फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा कि इसमें बेसिक प्रॉब्लम्स क्या क्या होती हैं। सिंपल सा आपको इस पार्ट के ये देखो आपका ये पार्ट ख़राब है। इसके साइड में ब्लैक ब्लैक डार्क सर्कल आ गया, जिसके कारण ये डैमेज पता चल रहा है। इस पार्ट का नाम है मैग्नेटॉन।
दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए। अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं और मुझसे पूछ सकते हैं। सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस माय वीडियो।